कलुआ भाई मुझे भी लेते चलो, मेरा पैर बहुत ज्यादा दुख रहा है। बेटा पप्पू भाई जल्दी उतरो। अरे यार पप्पू भाई कहाँ रह गया? शायद गड्ढे में गिर गया। अबे कलुआ तुम्हारा खैर नहीं। जल्दी से टायर निकालता हूँ और गाड़ी बंद कर देता हूँ। अबे यार ये टायर कहाँ गया? अबे यार ये टायर कहाँ से आ रहा है? मेरा एक मस्त से वीडियो बनाओ। अरे यार जल्दी से हट जाओ। अरे यार कौन सा मूवी देख रहे हो?